अगर आपको सेहत प्यारी है तो इस वीडियो को पूरा देखें और इस वीडियो को और भी लोगों तक शेयर करें। अगर आपको अपनी सेहत प्यारी है तो ये 3 चीजें अपने फ्रिज से निकाल कर अभी फेंक दीजिए। और जो तीसरी चीज मैं बताने वाला हूँ वो हर एक के फ्रिज में अभी भी मौजूद है। सबसे पहले 3 दिन से ज्यादा पुराने चावल को अपने फ्रिज से निकाल कर फेंक दीजिए, क्योंकि ये फ्रिज में रहकर खतरनाक बैक्टीरिया को पैदा करता है जो आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को बिगाड़ सकता है। दूसरा, 2 दिन से ज्यादा पुराने दही को भी अपने फ्रिज से निकाल कर फेंक दीजिए, क्योंकि इसमें मौजूद फायदेमंद बैक्टीरिया बदलकर खतरनाक बैक्टीरिया में कन्वर्ट हो जाते हैं जो आपकी सेहत को नुकसान पहुंचा सकते हैं। और तीसरी सबसे जरूरी चीज, प्लास्टिक की बोतल में रखा हुआ पानी। अगर ये 3 दिन से ज्यादा फ्रिज में पड़ा रहा तो इसमें माइक्रो प्लास्टिक शामिल होना शुरू हो जाते हैं। अगर ये हमारी बॉडी में जाते रहे तो इससे कैंसर भी हो सकता है। ये बात सबको मालूम होना बहुत जरूरी है, तो इस वीडियो को शेयर जरूर कर देना।